While India is gearing to prove itself one of the major powers in 21st century, majority of Indians still find themselves living in the third world. When the news channels are selling an illusion of shining India, the real India is busy trying to address their minimal needs. This echo of shining India has suppressed the voices of the exploited. Within this shining India, there exists Bharat, which reels under darkness. Not just because it lacks electricity, but also the light of education and empowerment. One such region is Mewat, which is not more than 60 km from the national capital Delhi. 95% of this area is rural, with agriculture as the primary occupation. According to the census 2001, the total number of households are 1,42,822, out of which the below poverty line houses are around 40,000. Mewat lags behind the rest of Haryana on almost every yardstick of the development index. Interestingly, this area comprises of Muslims in majority and some Dalit households, both considered as socially excluded groups. Mewati Muslims are extremely backward and live oblivious of the modern India, preserving their distinct ethnic identity, dominated by orthodox attitudes. Pradhan Mantri ne Lal Qile pe ek bhashan diya. Wo ye paigham tha ke jahan jahan hamare alp sankhyak समुदाय के लोग रहते हैं उनके यहाँ तामीरी काम बहुत कम हुआ है. स्कूल्स नहीं हैं, हेल्थ सेंटर्स नहीं हैं, लड़कियों की शिक्षा नहीं है, सड़कें नहीं हैं, साफ सफाई नहीं है, सैनिटेशन नहीं है. A small village in the region of Mewat is Sarai Khatela. This village in district Palwal is situated on the Delhi-Mathura highway and comprises of Mewati Muslims and a few Dalit families, making a total population of 10,000. There are no prizes for guessing the condition of this village is like any other part of rural India. The backwardness here is appalling despite its geographical proximity to the capital. दो आदमी जो पढ़े लिखे हैं, जैसे हमारे सरपंच साहब के फादर हैं, वो तो यही चाहते हैं कि भाई हम पढ़े लिखे, हमने नौकरी करी, हमारी औलाद पढ़े लिखे, अगर ये अनपढ़ रहेंगे हमारे गुलाम रहेंगे. कुछ लोग जो पुराने सामंतवादी विचारों के हैं, वो नहीं चाहते कोई लोग जागरूक हों. स्कूल जो है वो सड़क के पास, और मैं समझती हूँ कि छोटे छोटे बच्चों के लिए हाईवे क्रॉस करना काफी डेंजरस हो जाता है. This village lacks even a primary school. The nearest primary school is across the highway, and the higher secondary school is more than 8 km away. सरकारी स्कूल है, 5 तक का है, और आगे स्कूल नहीं, दूर पड़ता है उस स्कूल. वहाँ पे जाने में लड़कियाँ थोड़ा टाइम लगता है, माँ बाप नहीं भेज पाते उनको. No girl in Sarai Khatela above the age of 10 is sent to school. The average female literacy is far lower than male literacy in the whole Mewat region, which is just 24%, as against the male literacy of 44.7%. भाई ये समाज, ये अनपढ़ समाज है. अनपढ़ समाज में औरत को घर का मालिक बताया गया है, आदमी को बाहर का मालिक बताया गया है. इसलिए जो है औरत को घर से बाहर जाने की हमारे यहाँ अनपढ़ समाज में इतनी छूट नहीं है. उनका बुजुर्ग बोलना, वो अनपढ़ खुद ही अनपढ़ है, तो वो तो कहेंगे कि मत जाओ. और क्या. हेल्थ सेंटर इज अ फार फ्लाई. इवन ड्रिंकिंग वाटर लाइन डज नॉट रीच द इंटीरियर ऑफ द विलेज. विमेन कैरी पिचर्स ऑफ वाटर फ्रॉम अदर एरियाज. कितने लोगों के घर पीने के पानी की सुविधा है, हाथ उठा दें. कितने लोगों के घर पीने के पानी की सुविधा नहीं है, हाथ उठा दें.
पानी की बड़ी शॉर्टेज है लोगों को, लड़कियां काफी दूर से पानी लाती हैं, बेचारी परेशान के तो उनको 20-20 किला दूर जाना पड़ता है। On exploring the region and its needs, Anand started a center in the village called Apna Angan, in which 60 young girls were enrolled and trained in the skill of cutting, tailoring, along with basic education for 3 months starting in January 2009. और आप आगे ही बैठिएगा, आगे बैठेंगे, वहाँ जो भी प्रोग्राम होगा, आगे से कोई एक लड़की बोल रही। सबनम जी के बारे में बताया किसी परिचित ने कि अनहद कर नाम करके कोई सोसाइटी है जो सोशल वर्क ऑल ओवर इंडिया कर रही है, तो हमने जो अपने गांव की समस्याएं उनके बारे में सोच के सबनम जी के पास पहुंचे कि शायद हो सकता है हमारे गांव के लिए कुछ करें, और हुआ भी हमारे गांव के लिए काफी कुछ किया भी उन लोगों ने। हमारी बच्ची जाती है सर जी ना, क्या क्या सीखा उन्होंने? उसने कढ़ाई सीखे, बुनाई सीखी है, और मतलब सूट काटना सीखा है और मशीन चलानी सीखी। ऐसा जी, सबनम जी जब यहाँ आई और यहाँ पर वो जुलेखा जी आई, वो मेरे भी घर पे गई हैं, मेरी घरवाली से भी उन्होंने कहा आप अनपढ़ो, अपनी बच्चियों को तो पढ़ाओ कम से कम। हमारे बच्चों को सबसे बड़ा फायदा कि हमारी बहन बेटियां और हमारे बच्चे इसमें हाथ के दस्तकार बने, इसमें शिक्षा प्राप्त करें, इसमें कढ़ाई का काम करें, और कुछ जो बच्चे पढ़े लिखे भी हैं इनमें, जो लड़कियां प्राइमरी तक की हुई है जिन्होंने, वो और अन्य किताबें पढ़ें और तरक्की की ओर चलें, हम ये चाहते हैं। It was no cakewalk for Anhat. There are people in the village who feel that organizations like Anhat have ulterior motives and hence opposed their intervention. Moreover, the rich and influential Muslims of Khatela, as well as from other parts of the country, are more interested in contributing to madrasas and mosques rather than upliftment of their community. ये कहते हैं कि ये तो बेकार चीज है, बहुत बेकार है, मजहब से हमारा जो मजहब है उसे फेरने के चक्कर में है। भी कही ही, अगर जिनने ये सेंटर खुलवाया है, अगर हमारा मोहल्ला में आ जावे तो इसको नंगी करके नहीं, मादर जात करके, बेहयाई करके इसको जब निकाले। हाँ, यही कहा लोगों ने कि लड़कियाँ बिगड़ेंगी, ये सेंटर नहीं खुलना चाहिए, तो ये कादियानी है, ये वो है, बहुत सी बातें की थी। Although a small intervention by Anhat has rekindled the hopes of young girls to study and live life beyond the confines of their homes, yet many things need to be done to make that dream come true. और बच्चों ने काम सीखा और आज जो सर्टिफिकेट बटे हैं उससे बच्चों में बहुत हौसला अफजाई हुआ। गांव की हिस्ट्री में ऐसा कभी नहीं हुआ कि औरतें सामने आके बैठे, और मैंने ये कहा कि ये तो केंद्र ही लड़कियों के लिए खुल रहा है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि लड़कियां पीछे बैठेंगी? हमारी कौम में, मेओ कौम में शायद हमने सारे प्रोग्राम मेवात में भी देखे, शायद यही हमारी लड़कियां हैं जो मेओ की लड़कियां जो स्टेज पे पहली बार बोली होंगी। हम चाहते हैं कि गांव की बेहतरी हो, कि लड़कियां जो है यहाँ की तरक्की करें। हम यहाँ पे सिर्फ साक्षरता की शुरुआत नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम यहाँ ओपन स्कूल की क्लासेस की शुरुआत कर रहे हैं। Mewat stands as an example of negligence of government towards regions that don't yield to any political and economic gain. Amidst all these difficulties and hardships, the people of Mewat hope to see a new dawn shine on them. अगर हमारे लिए स्कूल खोल दिया जाए ना, तो घंटा, दो घंटा, तीन घंटा हम जरूर लगाएंगे। पढ़ने जाऊंगा? हाँ जी, हाँ जाऊंगा, पढ़ने जाऊंगा। हाँ, खुलना चाहिए, स्कूल खुलना चाहिए, जहाँ कढ़ाई बुनाई पढ़ लिया अपने, और ना तो अपने एनआरएनएस सीख जा, और कुछ ना सीखे तो ऐसे सेंटर कम से कम दसों खुलने चाहिए, मैं तो ये कहता हूँ। उनके लिए कंप्यूटर का एक छोटा सा और एक सेंटर खोला जाए, जिसमें ताकि वो कंप्यूटर के ऑपरेटिंग कर सकें या सीख सकें, और उनको कहीं नौकरी मिल सके। In order to make a real difference, the developmental activities need to be shifted from the urban areas to places like Mewat. And that can happen when organizations like Anhat get the aid and support that they need, so that a generation is not lost trying to access basic facilities.